क्या मांस खाने से, सीताफल खाने से या नारियल पानी पीने से सर्दी होती, बलगम आता? सर्दी का होना या बलगम का आना इन्फेक्शंस की वजह से है, जो एक दूसरे से फैलता है, ख़ास करके बच्चों के अंदर में, ना कि ये सारी चीज़ें खाने या पीने की वजह से। कोई भी नेचुरल चीज़ खाने से पीने से कुछ भी सीना भरना या सर्दी होना नहीं होता। ये एक बहुत बड़ा मिथ है जो एक्चुअली सोसाइटी में बहुत पहले से चला आ रहा है, जिसकी वजह से बच्चों को ये सारी चीज़ें नहीं दी जाती है। इंस्टेड सर्दियों में मांस का देना बच्चों को हेल्पफुल होता है। मांस के अंदर विटामिन B6, पोटेशियम होता है एंड स्मूथ मसल रिलैक्सेंट का काम करता है वो, जो सर्दियों में हेल्पफुल है, ना कि उससे कोई नुकसान है।